अमेजोन पर एक नई बुक ऑर्डर की थी मैंने, बुक आ गई है, तो बुक ही है। तो ये है द अलजेब्रा ऑफ वेल्थ, ए सिंपल फॉर्मूला फॉर सक्सेस, स्कॉट गैलोवे। यूट्यूब पे इनका अपना एक चैनल है, और काफी मतलब मुझे तो बहुत ही अच्छे लगते हैं, क्योंकि ये एंटरप्रेन्योर भी हैं, प्रोफेसर भी हैं, तो प्रैक्टिकल सजेशंस इनके रहते हैं। मैंने यूट्यूब में देखा। बेस्ट सेलिंग ऑथर ऑफ द फोर कोई बुक और होगी, एंड प्रोफेसर एट NYU न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी, एंड स्टर्न स्कूल ऑफ बिजनेस में प्रोफेसर भी हैं, एंटरप्रेन्योर भी हैं, और हर चीज प्रैक्टिकली इन्होंने कई स्टार्टअप्स में इन्होंने पैसे भी लगाए हैं, स्टार्टअप्स किए भी हैं, और इनके सजेशन वेल्थ के बारे में या मनी के बारे में या फाइनेंशियल इंटेलिजेंस के बारे में काफी प्रैक्टिकल रहते हैं।